बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का सीएम वाला वर्जन तो हम सबने देखा है, पर क्या आपने उनका बच्चों वाला वर्जन देखा है? तो ये है बिहार के मुख्यमंत्री जिनको अभी तक यही समझ नहीं आया कि यहाँ पे आखिर हो क्या रहा है। भाई यहाँ पे क्या हो रहा भाई? उनके साइड वाला उनको बोल भी रहा है कि आगे देख, सब देख रहे हैं, पर नीतीश कुमार अपने स्कूल के बचपन में इतना ज्यादा खो गए कि उनको याद ही नहीं रहा कि वो अब बड़े हो चुके हैं और एक स्टेट के प्रधानमंत्री भी हैं। स्कूल जाने के साथ साथ अगर इन्होंने असेंबली का डिसिप्लिन सीख लिया होता तो आज ये हमें नेशनल एंथम का अपमान करते हुए नजर न आते। अब ये भी मुझे सिखाना पड़ेगा आपको।